कावाग आइजिन इंडोनेशिया एक ऐसा ज्वालामुखी है जिसकी प्रतिष्ठा अन्य सभी से बढ़कर है। इंडोनेशिया का कावा इजेन ज्वालामुखी, जिसे नीले ज्वालामुखी के रूप में भी जाना जाता है, ये दुनिया के सबसे असामान्य ज्वालामुखियों में से एक है, क्योंकि सामान्य लाल लावा और काला धुआं पैदा करने के बजाय इसकी भूमिगत गतिविधियां परिणाम देती हैं हवा में उठती चमकीली नीली लपटों में। कुछ लोग इसे बिजली की नीली आग भी कहते हैं।